हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं रिंकू मोबाइल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एमआई का मोबाइल आया है जिसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम है, जिसकी दोस्तों चार्जिंग जैक टूट रही है। तो उसको खोलते हैं और करते हैं फटाफट ठीक। दोस्तों बने रहे वीडियो में। ये दोस्तों हमने नट खोल लिए हैं और इसके जो चार्जिंग पत्ते हैं इसको बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों बने रहे दोस्तों वीडियो में। अभी निकालते हैं इसके पत्ते को बाहर फटाफट। मेरे दोस्तों हमने इसको खोल लिया है। इसमें दोस्तों पहले भी रिपेयर है, देखिए दोस्तों जंपर लगा हुआ है। तो इसको खोलते हैं, निकालते हैं पत्ते को बाहर। देखिए दोस्तों हमने पत्ते को निकाल लिया बाहर। इसकी जैक को उतारेंगे और इसमें लगाएंगे नई जैक को। दोस्तों देखिए दोस्तों हमने जैक को कर लिया अलग और इसको प्लेट को साफ करके इसमें लगाएंगे नई चार्जिंग जैक को। तो दोस्तों बने रही वीडियो में, करते हैं इसको साफ। देखिए दोस्तों जो इसमें पहले जंपर लगा हुआ था, हम क्या करेंगे इसको यहाँ से खुरच लेंगे। जो हमारा प्रिंट है हल्का हल्का सा, यहाँ से खुरचने के बाद सोल्डरिंग करके फिर हमें यहाँ पे जंपर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि हमारी यहाँ से यहाँ तक वोल्टेज आ रही है। हमने चेक कर लिया दोस्तों यहाँ पे। तो इसको खुरच के यहाँ पे सोल्डरिंग करते हैं दोस्तों। बने रहे दोस्तों वीडियो में। तो ये दोस्तों हमने जैक उतार लिया और हमने अपनी प्लेट को भी इसको साफ कर लिया है। हमारी चार्जिंग पत्ता था जो इसको हमने बिल्कुल साफ कर लिया। तो इस पर दोस्तों लगाएंगे नई जैक को, जो कि हमने साफ करने के बाद बिल्कुल सही तरह फिटिंग आई है इसकी। तो ये दोस्तों हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी, बिल्कुल साफ करने के बाद बिल्कुल अच्छी फिटिंग आई है। और इस पर सोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों पेस्ट लगा के। देखिए दोस्तों हमने चार्जिंग जैक लगा लिया है, जो कि हमारी बिल्कुल सही तरह लग चुकी है। और अब इसको फिट करते हैं और लगा के देखते हैं फ़ोन में। हमारा फ़ोन हमारी जैक सही तरह लग चुकी है नहीं लग चुकी दोस्तों। तो बने रहे दोस्तों वीडियो में भी। इसको करते हैं चेक फटाफट। तो लगाते हैं चार्जर को। देखिए दोस्तों हमारा जो कि एमआई का सिग्नल आ चुका है, तो एक बार देखते हैं ऑन होने दीजिए। देखिए दोस्तों जो कि हमारी चार्जिंग सही तरह होने लगी है दोस्तों। हमारा फ़ोन है जो कि ठीक हो चुका है दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिल सके दोस्तों। चैनल पर नए वो बेल आइकन को दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उनको भी नई नई वीडियो की जानकारी मिल सके दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।